सैमसंग की फ्रंट लोड ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन वाईफाई इनेबल फीचर के साथ आती है, जिसमें आप इस मशीन का कंट्रोल अपने स्मार्टफोन पर ले सकते हैं और इसके लिए सैमसंग की स्मार्ट थिंग ऐप को आपको अपने मोबाइल पर इंस्टॉल करना होता है। कैसे आप स्टेप बाय स्टेप सेटअप कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में आपको इसी बारे में इंफॉर्मेशन देंगे। साथ ही हम आपको बताएंगे कि एप्लीकेशन यूज करके आप मशीन के फीचर को कैसे यूज कर पाएंगे। तो आप इस वीडियो को विदाउट स्किप एंड तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आपको कंप्लीट नॉलेज मिल सके। वाईफाई कनेक्शन का सेटअप करने के लिए आपके यहाँ पर एक वाईफाई कनेक्शन का होना ज़रूरी है। उसके बाद आपको सैमसंग की स्मार्ट थिंग ऐप को अपने मोबाइल पर इंस्टॉल करना होगा। मोबाइल पर इंस्टॉल करने के बाद अगर आपकी पहले से प्रोफाइल बनी हुई है तो काफ़ी बढ़िया बात है, लेकिन अगर प्रोफाइल आपकी नहीं बनी हुई है तो फिर आपको नई प्रोफाइल यहाँ पर क्रिएट करनी होती है। नई प्रोफाइल आप क्रिएट करेंगे तो वहाँ पर आपसे ईमेल आईडी पूछा जाएगा। जो भी आप पासवर्ड सेट करना चाहते हैं वो पासवर्ड आपको वहाँ पर डालना पड़ेगा। उसके बाद फर्स्ट नेम और लास्ट नेम डालना होता है। जस्ट उसके बाद आपको केवल जिप कोड ही यहाँ पर डालना होता है। जस्ट नीचे आपको टर्म्स एंड कंडीशन का एक वहाँ पर पॉपअप फ्लैश होता है, जिसको आपको एग्री करना पड़ता है, यानी कि एक्सेप्ट करना पड़ता है। उसके बाद एप्लीकेशन आपकी जो है वो आपके मोबाइल पर इंस्टॉल हो जाती है। प्रोफाइल क्रिएट करने के बाद आपको यहाँ पर ये एक एपी का साइन मिलता है, यानी कि अगर आप कनेक्ट करेंगे इस मशीन को अपने स्मार्टफोन से, यानी कि स्मार्ट थिंग ऐप से, तो आपको यहाँ पर ये एपी वाले बटन को ऑन करना पड़ेगा। मशीन हमारी ऑलरेडी जो है वो कनेक्टेड है, इसलिए यहाँ पर एपी का साइन विजिबल नहीं हो रहा है, यानी कि ऑलरेडी हम ये सेटअप कर चुके हैं, इसलिए आपको यहाँ पर ये दिखा रहा है। अदरवाइज जब भी आप पहली बार करें तो इस एपी के बटन को जरूर जो है वो ऑन रखें, जिससे कि आप सेटअप जो है वो काफी आसानी से कर पाएं। एपी ऑन करने के बाद आपको केवल यहाँ से 8 डिवाइस करना होता है, और 8 डिवाइस जिसे आप करते हैं तो आपको क्यूआर कोड स्कैन करने के लिए कहा जाता है। तो ये जो क्यूआर कोड यहाँ पर मेंशन है उसको आपको जो है वो स्कैन करना है। उसके बाद एप्लीकेशन आपकी मशीन को आइडेंटिफाई करती है। क्यूआर कोड स्कैन करने के बाद मशीन आपका वाईफाई का पासवर्ड आपसे पूछेगी और आपको वहाँ पर पासवर्ड डालना है वाईफाई का। उसके बाद एप्लीकेशन जो है वो आपके वाईफाई से कनेक्ट हो जाएगी और सेम आपकी मशीन जो है वो भी वाईफाई से कनेक्ट हो जाती है। एक अच्छी बात मुझे ये लगी कि अभी जो नए मॉडल्स आ रहे हैं वो 5G को भी सपोर्ट करता है। जो पुराने जितने भी सैमसंग में आपको वाईफाई इनेबल चाहे टॉप लोड या फ्रंट लोड के पहले मॉडल्स मिलते थे वो केवल 4G को ही सपोर्ट करते थे। तो ऐसे में अभी आपको जो है वो कनेक्टिविटी काफ़ी बेहतर देखने को मिलने वाली है, विच इज़ रियली गुड। कनेक्शन कंप्लीट होने के बाद आपको लॉन्ड्री रूम वॉशर का ऑप्शन जो है वो आपकी एप्लीकेशन में मिल जाता है। केवल जस्ट आपको उस पर क्लिक करना है। फिर कुछ ऐसा यूजर इंटरफेस आपके सामने आता है जहां पर सारी वॉश साइकिल्स आपको देखने को मिल जाती है। जैसे कि अभी हम वॉश साइकिल पर क्लिक कर रहे हैं तो जितनी वॉश साइकिल इस मशीन में आपको मिलती हैं वो सारी आपको यहाँ पर विजिबल हो जाती है, जैसे कि ई कॉटन, क्विक वॉश, सिंथेटिक, डेलिकेट्स। जो भी वॉश साइकिल आप सिलेक्ट करना चाहते हैं केवल आपको उस पर क्लिक करना है। फॉर एन एग्जाम्पल अभी हमने डेलीगेट्स पर क्लिक किया है, यहाँ पर डन का ऑप्शन आ गया। डन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको केवल यहाँ से स्टार्ट पर क्लिक करना है। स्टार्ट पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों ध्यान रखिएगा कि मशीन जो है वो आपके कपड़े वॉश करना शुरू कर देगी। अगर आप यहाँ से कोई भी वॉश साइकिल सेलेक्ट करके मशीन में कपड़े धोना चाह रहे हैं तो पहले आप मशीन में कपड़े लोड कर दें, डिटर्जेंट बॉक्स में आप डिटर्जेंट डाल दें, उसके बाद ही आप यहाँ से प्रोसेस को यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं। फिलहाल अभी हम यहाँ पर कोई भी एक्टिविटी नहीं कर रहे हैं तो इस प्रोसेस को आगे नहीं बढ़ाएंगे। आप जो भी वॉश साइकिल सेलेक्ट करते हैं ना दोस्तों, तो वहाँ पर आपको सारी डिटेल्स दिख जाती है। जैसे कि एग्जांपल अगर हम ई कॉटन को चूज कर रहे हैं तो ई कॉटन को जैसे हम डन करेंगे ना तो यहाँ पर आप देखेंगे कि कितने टेम्परेचर पर मशीन कपड़े वॉश कर रही है, जैसे कि 40 डिग्री यहाँ पर दिखा रही है। इसके अलावा कितनी बार वो रिंस करेगी उसकी इन्फॉर्मेशन भी दिख जाती है, और आपके कपड़ों को कितनी स्पिन स्पीड पर वो ड्राई करेगी उसकी सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर दिख जाती है। एडिशनल अगर आप बबल सोक को भी ऐड करना चाहते हैं तो फिलहाल ये ऑप्शन जो है विजिबल नहीं है, क्योंकि ये जो ऑप्शन है वो कुछ पर्टिकुलर वॉश साइकिल के लिए ही अवेलेबल रहता है। इसके अलावा आपको यहाँ पर डिले इन का वॉश साइकिल का फीचर भी देखने को मिल जाता है, और मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको AI पैटर्न का यहाँ पर फीचर भी मिल जाता है। अब ये जो AI पैटर्न है ये क्या काम करता है और ये किस कंडीशन में जो है वो मशीन में एप्लीकेबल होता है। नॉर्मली आप जो भी डेली रूटीन के कपड़े मशीन में लगातार वॉश करते रहते हैं हर एक दिन, तो मशीन उस पैटर्न को रीड करती है और ये समझते हैं कि आप कपड़े किस टाइप के वॉश करते हैं। उस हिसाब से अगर आप AI पैटर्न को ऑन करेंगे तो मशीन आपको एक सही वॉश साइकिल सजेस्ट करेगी। डिवाइस कंट्रोल के पास में दोस्तों आपको यहाँ पर सर्विसेज का ऑप्शन भी दिखता है। अगर आप सर्विसेज के ऑप्शन में जाते हैं तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर यूसेज आपको दिख जाता है, सेविंग आपको दिख जाती है, यानी कि कितने किलोवाट
एनर्जी कंजप्शन ये मशीन करेगी, इसकी इन्फॉर्मेशन भी आपको दिख जाएगी। साथ ही आप यहाँ पर अलग अलग ऑप्शन आपको और दिख जाता है, यानी कि कुल मिलाकर आपको ट्रैकिंग करने का ऑप्शन भी इस मशीन में मिल जाता है, जो कि वाकई में काफ़ी बढ़िया है। इसके अलावा डिवाइस कंट्रोल में अगर आप जाएंगे तो आपको माई साइकिल का ऑप्शन मिलेगा। आप चाहे जिस साइकिल को अपनी फेवरेट वॉश साइकिल बना सकते हैं। नॉर्मली जैसे कि मैंने यहाँ पर डेली वॉश साइकिल को जो है वो अपनी फेवरेट बनाया हुआ है। अगर आपको ऐसा लगता है कि आप जिस मौसम में भी कपड़े वॉश कर रहे हैं, सपोज अगर आप शर्ट वॉश करना चाहते हैं, डेलीकेट कुछ भी वॉश करना चाहते हैं, रेगुलरली जिन वॉश साइकिल की आपको ज़रूरत पड़ती है, फॉर एन एग्जांपल कॉटन या फिर क्विक वॉश, तो हम जिस किसी भी साइकिल को ऐड करना चाहते हैं यहाँ पर हम ऐड कर सकते हैं। तो देखिए अगर आप साइकिल में देखेंगे तो यहाँ पर ये साइकिल्स ऐड हो गई हैं। केवल आपको डन करना है। तो जब भी आप कोई कपड़े वॉश करेंगे तो डायरेक्टली आपको इस साइकिल ओपन करने की ज़रूरत नहीं है। केवल आप जाएंगे माई साइकिल में जाने के बाद जस्ट आपकी जो फेवरेट वॉश साइकिल है उसको चूज़ करेंगे और उसको चूज़ करने के बाद आप जो है वो कपड़े वॉश कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि जो सैमसंग की स्मार्ट थिंग ऐप आपको मिल रही है, यानी कि वाईफाई इनेबल का जो फीचर मिल रहा है, उसका बेनिफिट आपको क्या मिलता है। बेनिफिट ये मिलता है कि अगर आपको मान के चलें कि आपके घर में कोई सीनियर सिटीजन है जिन्हें नॉलेज नहीं है मशीन को यूज़ करने का, तो ऐसे में क्या है कि आप उनसे केवल मशीन में डिटर्जेंट जो है वो डिटर्जेंट बॉक्स में डलवा दें, कपड़े लोड करवा दें और मशीन का केवल पावर ऑन जो है वो ऑन करा दें। बाकी सारा काम आप खुद कर सकते हैं, चाहे आप कहीं पर भी बैठे हों। केवल आपके यहाँ जो वाईफाई कनेक्शन है वो ऑन होना चाहिए और आपको अपने मोबाइल में जो स्मार्ट थिंग ऐप है उससे केवल इंस्ट्रक्शन ही देना है, जिससे कि आप डायरेक्टली वहीं से ऑपरेट करके आपकी मशीन में कपड़े वॉश कर सकते हैं। तो ये इस मामले में फीचर काफ़ी बढ़िया है। लेकिन अगर मैं कमी की बात करूं तो कमी यह है कि दोस्तों इस एप्लीकेशन के थ्रू आप मशीन को ऑन नहीं कर सकते। चाहे आपका जो पावर प्लग है वो ऑन हो, लेकिन डायरेक्टली मशीन जो है वो ऑन यहीं से होती है और ऑफ भी यहीं से होती है, यानी कि एप्लीकेशन के थ्रू आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे। अगर मशीन आपकी ऑन होगी तो ही आप इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं। तो ये रही कंप्लीट इन्फॉर्मेशन सैमसंग की स्मार्ट थिंग एप्लीकेशन के सेटअप के बारे में, जहां पर हमने स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के माध्यम से आपको इन्फॉर्मेशन देने की पूरी कोशिश की है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको हमारा ये वीडियो ज़रूर यूज़फुल लगा होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपना फैमिली फ्रेंड्स मेंबर के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आपके कोई सवाल है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलता है बहुत जल्द एक न्यू वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।